तुषार हार धवला या शुभ्र वस्त्रावृता या वीणा वरदंड मंडित करा या श्वेत पद्मा Good evening, friends. This is Dr. Yugal Railo. Aap sab se mukhatib. And today we have a very interesting subject by a very reputed institution, Govindrao Vanjari College of Engineering and Technology, and of course, Govindrao Vanjari Group of Institutions. I'm honored to be in front of you talking on an interesting subject, an important subject. I'll be using both the languages, Hindi and English, sometimes a little Marathi. And let us see how we connect. As you know, the subject is post-COVID-19 career opportunities and challenges. This is a subject which could be discussed all over the world. Right from Tokyo to Russia, to Germany, to United States of America, and every city, every university in India, and every countries. Now, friends, whenever there is a situation like this, the best thing is to analyze it. Now, here, when we look at COVID-19, you call it Corona Sankat. How do we look at it? Number one, to all my students, or in fact to all the students, I want to ask a question. Can you control this situation? Can you wish that there should be no corona? It is meaningless. You, I, the governments of the world, nobody can alter the situation. It is there. So what do we do? The first and the foremost thing to do is to accept the situation. Jo hai usko swikar kare. Kahin matha tekne se, kahin sar phodne se, rone se, situation badlegi nahi. I am reminded of four lines of a ghazal sung by Jagjit Singh. Rone walon se kaho, unka bhi rona rolein. Rone walon se kaho, उनका भी रोना रोलें, जिन्हें मजबूरी हालात ने रोने न दिया, आप कहते थे कि रोने से ना बदलेंगे नसीब, आपकी इस एक Yes, if I am audible, there was a disruption of connection. Please show the thumbs if I am audible. Is it okay? Yes, friends. Okay. So, friends, I was saying, let us accept the situation. मैं एक शेर सुना रहा था, शायद शेर सुनकर लैपटॉप घबरा गया. आप कहते थे रोने से ना बदलेंगे नसीब. आपके इस एक बात ने हमें रोने ना दिया. वरना क्या बात है? किस बात ने हमें रोने ना दिया? तो रोने वालों से कहो उनका भी रोना रोलें, जिन्हें मजबूरी हालात ने रोने न दिया. दोस्तों, हजारों, दस हजारों, लगभग लाखों लोग, माइग्रेंट लेबर हमारे देश में इस कोरोना लॉकडाउन की वजह से रास्तों पे अटक गए. हम उनके बारे में सोचें, सोचें सिर्फ. अगर हो सके तो मदद भी करें. हमारे भाई बहन हैं, और जब उनके तरफ देखें, हम ये सोचें कि हम कितनी अच्छी सिचुएशन में हैं. तो प्लीज डोंट कर्स द टाइम. करना क्या चाहिए? लेट अस एक्सेप्ट द थिंग्स दैट वी कैन नॉट चेंज. जो सिचुएशन हम बदल नहीं सकते, उसको हमने एक्सेप्ट कर लेना है.
हम कहां पैदा हुए हैं हम नहीं बदल सकते, उसको एक्सेप्ट करना है। मेरी हाइट कितनी है उसको हम नहीं बदल सकते, उसको एक्सेप्ट करना है। कोरोना का लॉकडाउन आया हुआ है, हमारे चिल्लाने से हमारे रोने से कोरोना का लॉकडाउन बंद नहीं होगा, वो हमारे चीफ मिनिस्टर तय करेंगे, देश के प्रधानमंत्री तय करेंगे, उनके पीछे उनका जो टीम है वो तय करेगा। हमने क्या करना है, हमने इस संकट को, इस पैंडेमोनियम को, इस क्राइसिस को अपॉर्चुनिटी में बदलना है। हर बार एक क्राइसिस जब आता है तो क्राइसिस को अपॉर्चुनिटी में बदल सकते हैं। हमारे देश के स्वतंत्रता संग्राम के आंदोलन में ये हुआ है। महान हमारे चिंतक जवाहरलाल नेहरू, द फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया, रोट हिज डिस्कवरी ऑफ इंडिया इन द जेल। महात्मा गांधी वॉज इन जेल फॉर सो मेनी टाइम्स, ही रोट हिज क्रिटिक ऑन गीता इन द जेल। सो वी कैन यूज द क्राइसिस एज एन अपॉर्चुनिटी। क्या करें, और जब हम सिचुएशन को चेंज नहीं कर सकते, इफ यू कैनॉट चेंज ए सिचुएशन, वी एक्सेप्ट इट एंड देन वी एंड द थिंग्स दैट वी कैन चेंज, वी शुड हैव करेज टू चेंज इट। सती प्रथा करेज की वजह से बंद हुई, अनटचेबिलिटी कुछ लोगों के करेज की वजह से बंद हुई। तो हमको जो सिचुएशन चेंज कर सकते हैं उसके लिए करेज लगना चाहिए। और इन सब में क्या करें, what should you do, the students of engineering, technology, medicine, science, all the students keep learning, this is an mere piche dekh rahe hain books, maine jo opportunity mein in sab ko theek se lagaya usme se padhna shuru kar diya, in last 52 days I have read 15 books again, mere jaise sabne kiya hai। To ek purana sanskrit ka shlok mujhe yaad aa raha hai, विद्या ददाति विनयम विनयादि याति पात्रताम, पात्रत्वा धनाप्नोति धन धर्मम ततः सुखम। द इंग्लिश मीनिंग ऑफ दिस श्लोका इज दैट लर्निंग इज द रूट ऑफ ऑल हैप्पीनेस, व्हेन यू लर्न यू प्रोग्रेस टुवर्ड्स हैप्पीनेस। तो लर्न, डॉक्टर बाबा साहब आंबेडकर ने भी कहा है, शिका संगठित वा आणि संघर्ष करा। यू टू लर्न फर्स्ट हु आर यू, what is your situation, ye situation corona pandemonium crisis, you understand this, ye kisi ke shrap se nahi aaya hai, ye bhagwan ka punishment nahi hai, ye kisi aasmani taakat se nahi aayi hai, it's a situation which is beyond the control of any individual। to mera young jitne students hain unko nivedan hai, meri prarthana hai, it is my request, humble request, Please don't curse anybody. Please don't think that ये आपको हो रहा है। Please मत सोचो कि मुझे हो रहा है। Don't think। दुनिया का जो 700 billion population है, उन सबको हो रहा है। So friends, पहला चीज क्या करें? Let us choose to take good decisions। आप जितने students बैठे हैं, first year, second year, third year, fourth year, जितने भी students हैं, You take a good decision today. Like for example, I will take few good decisions. This is a pandemonium, crisis. I cannot move out. I cannot go out. I cannot play in outside. But then I'll be taking some few good decisions. मैंने लिख के रखा है। Number one, I'll attend to my health. I'm 59 years old. You are 19 years old, 20, 25, 20, 30 years old, and there is this old English saying, health is wealth. आपके busy schedule में, आपके पढ़ाई के दिनों में, आपको time नहीं मिलता था, आज आपको 24 घंटे मिल रहे हैं, 24 घंटों में से 24 घंटे, 8 घंटे पढ़ाई, सो नींद के, उसके बाद 18 घंटे आपके हाथ में हैं, उसमें से सिर्फ 2 घंटे, 2 hours, my dear friends, lovely friends, devote to your health। और आज आपके हेल्थ की बेसिस अच्छी, याद रखिए, अगर आपको एक अच्छा इलेक्ट्रिकल इंजीनियर बनना है तो आपको हेल्दी होना पड़ेगा, आपको एक अच्छा सिविल इंजीनियर बनना है तो भी आपको हेल्दी रहना पड़ेगा, धूप में 4 घंटे खड़े होकर जब आप कॉन्क्रीटिंग का काम करेंगे तो 4 घंटे खड़े रहना। आप में से कुछ लोग मेडिकल साइंस के स्टूडेंट्स हैं, आपको अच्छा हेल्थ चाहिए,
एक सर्जन जिसको ओपन हार्ट सर्जरी करना है, 6 घंटा खड़े रहकर सर्जरी करना है, 6 आवर्स, तो आपकी हेल्थ अच्छी रहनी चाहिए भाइयों बहनों। अगर खराब हेल्थ के साथ आप कुछ कर सकते हैं, तो टेक केयर ऑफ द हेल्थ पहला डिसीजन। दूसरा डिसीजन, टेक केयर ऑफ योर रिलेशनशिप। आप घर के अंदर बैठे हैं, बट माय डियर फ्रेंड्स स्टूडेंट्स, हु हैज स्टॉप्ड यू फ्रॉम गेटिंग कनेक्टेड टू योर फ्रेंड्स ऑल अक्रॉस? मुझे आप बताइए कि पैंडेमोनियम शुरू होकर आप में से कितने लोगों ने फोन करके अपने काका काकी चाचा चाची मामा मामी कजिन्स फ्रेंड्स को पूछा है कि आप कैसे हैं, हाउ आर यू? सिंपल, वेरी सिंपल। यू नो द बिगेस्ट थिंग्स इन लाइफ आर द सिंपलेस्ट थिंग्स इन लाइफ। बड़ी चीजें सिंपल होती है। रविंद्रनाथ टैगोर ने कहा है, हाउ ब्यूटिफुल इज सिंपल कर्टसी। जब आप कहते हैं आइए ना घर में, आइए, प्लीज कम इन, या आत्मधेया, यावे हमारा आनंद झाला है। यू डोंट स्पेंड मनी, बट यू आर गिवन कर्टसी। द अदर पर्सन फील्स लाइक ए किंग, एनी बडी फॉर दैट मैटर, ही फील, ही और शी फील्स लाइक ए किंग। आजकल वो अच्छा आले का बर या, अरे इससे अच्छा ये कहा ना काका या, किती आनंद झाला मला। तो रिलेशनशिप फर्स्ट इज हेल्थ, स्पेंड टाइम ऑन हेल्थ। एंड हाउ डू यू वांट टू स्पेंड टाइम ऑन हेल्थ? गेट अप अर्ली इन द मॉर्निंग, गो फॉर जॉगिंग अराउंड योर बिल्डिंग, अराउंड योर हाउस। इफ यू कैनॉट गो टू द गार्डन, डू सिटअप्स, डू योगा, डू प्राणायाम। आई एम सरप्राइज्ड व्हेन एक्चुअली बाबा रामदेव वाज नीडेड ऑन टेलीविजन टू टीच अस योगा, ही हैज गॉन आउट। सो लेट अस ऑल बिकम योगा एक्सपर्ट्स, गो फॉर योगा एंड देन टेक केयर ऑफ योर हेल्थ, हाइजीन। ऐसा नहीं है कि पैंडेमोनियम हो गया है तो नहाने की जरूरत नहीं, सॉरी, आपका नॉर्मल रूटीन चलना चाहिए, नीटनेस का, क्लीनलीनेस का। तो हेल्थ, दूसरा मैंने कहा रिलेशनशिप, तीसरा स्टडीज। 50 दिन का पैंडेमोनियम मिला है दोस्तों आपको, 50 डेज। एक बढ़िया नॉवल कंप्लीट हो सकता है, बढ़िया टेक्स्ट बुक कंप्लीट हो सकता है। वन ऑफ माई फ्रेंड्स, he is in Visakhapatnam, JVS Murthy, he is a philosopher student. What did he do? He started reading Capital of Karl Marx in Telugu, Pettubadu, and he completed that in 14 days. So till yesterday this friend was thorough in English, now he can deliver lectures on that subject in Telugu also. Try to understand. So studies 50 din mein, अभी जब तक कोरोना खत्म नहीं होगा, 2 घंटा सुबह 2 घंटा शाम को आपके अभ्यास करना चाहिए। बिकम आपला स्वतःचा नॉलेज ला बढ़कट करा, मेक योर नॉलेज मच मोर स्टैंडर्ड। फोर्थ थिंग आई सेड, हेल्थ, रिलेशनशिप, स्टडीज, फोर्थ इज बिहेवियर। देखिए मेरे जैसे व्यक्ति को जिसका उम्र 59-60 ईयर्स हो गया है, मेरा बिहेवियर का एक पैटर्न बन गया। लेकिन आप में से जो इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स हैं, मेडिकल के स्टूडेंट्स हैं, जो अंडर ग्रेजुएशन पढ़ रहे हैं, आपकी उम्र 20 से 25 के अंदर है, आपको अगले 50 साल जीना, अपने बिहेवियर के बारे में थोड़ा सा लिखिए। यू आर द बेस्ट जज ऑफ योर बिहेवियर, व्हाट एवर इट इज। देर से उठते हैं, गुस्सा ज्यादा आता है, चिड़चिड़ापन है, कर्टसी नहीं है, फोन पर भाषा अच्छी नहीं है, स्लैंग इस्तेमाल करते हैं, गालियों का इस्तेमाल करते हैं, इन सबको नोट करें आप। मैं आपको बताता हूं, अदरवाइज बिजी लाइफ में किसी भी स्टूडेंट के पास इतना टाइम नहीं होता है कि ये सब करे। वो आपको अपॉर्चुनिटी मिली है, 50 दिन का लॉकडाउन हुआ है, आप अपने बिहेवियर को चेंज कर सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं। दोस्तों आप कोरोना को कंट्रोल नहीं कर सकते हैं, आप इस देश के प्रधानमंत्री के डिसीशन को कंट्रोल नहीं कर सकते हैं, आप इस महाराष्ट्र राज्य के चीफ मिनिस्टर के डिसीजन को कंट्रोल नहीं कर सकते, और ना करें, करने की कोशिश भी ना करें। लेकिन मैं अपने हेल्थ को कंट्रोल कर सकता हूं, मेरे रिलेशनशिप के डायमेंशंस को कंट्रोल कर सकता हूं, मैं अपने स्टडीज के डायमेंशंस को कंट्रोल कर सकता हूं, और मैं अपने बिहेवियर के पैटर्न को कंट्रोल कर सकता हूं। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आप गलत हैं या ठीक है, मैं ये मेरा
लेकिन किस टाइप का होना चाहिए मेरा बिहेवियर लाइफ के प्रति, कॉलेज के अंदर, स्टूडेंट्स के टाइप, क्यों? क्योंकि जब आप ग्रेजुएशन कंप्लीट करोगे और जब इंटरव्यू देने जाओगे, आपका नॉलेज कम बोलेगा, आपका बिहेवियर ज्यादा बोलेगा, आपका एटीट्यूड ज्यादा बोलेगा, आपका एप्टीट्यूड ज्यादा बोलेगा, वो आपको कंट्रोल करना है दोस्तों, उस पर बात करें आप, तो ये आप काम करो। देन लेट अस गो अहेड। यस, एक और चैलेंज है क्लीनलीनेस के बारे में, ओवरऑल क्लीनलीनेस। हम जब बिजी होते हैं तो रूम गंदा है, टेबल गंदा है, डिपार्टमेंट गंदा है, सब कुछ गंदा है, तो क्लीनलीनेस के बारे में। एंड लास्ट सिक्स्थ इज हैबिट्स, गेटिंग अप अर्ली इन द मॉर्निंग, गोइंग फॉर जॉगिंग, टेकिंग बाथ इन द टाइम, स्पेंडिंग 2 hours इन द मॉर्निंग ऑन स्टडीज, 2 hours इन द इवनिंग फॉर स्टडीज, रीडिंग लिटिल बिट ऑफ फिलोसफी, यू मे बी रिलीजियस, तो रीड द रिलीजियस बुक्स, गीता, कुरान, बाइबल, गुरु ग्रंथ साहिब, दिस इज द टाइम टू रीड, गो बैक टू द बुक्स। सो फ्रेंड्स, दिस इज द बिगेस्ट अपॉर्चुनिटी टू अंडरस्टैंड द वर्ल्ड। कोरोना ने क्या सिखाया हमको, मैं कुछ पॉइंट्स नोट किया है। कोरोना पैंडेमोनियम हैज टॉट अस फ्यू लेसंस। लेसन नंबर वन, दिस वर्ल्ड कैन रन विदाउट, ध्यान रखिए यंग स्टूडेंट्स, बॉयज एंड गर्ल्स, दिस वर्ल्ड कैन रन, पीपल कैन लिव विदाउट लिकर, विदाउट सिगरेट्स, विदाउट स्मोकिंग, राइट? सो दिस वर्ल्ड कैन रन विदाउट लिकर, विदाउट स्मोकिंग, विदाउट एनी काइंड ऑफ दिस टाइप ऑफ फिक्सेशंस, सो दैट यू अंडरस्टैंड। दोज ऑफ यू थिंक यार इसके बिना तो मैं पढ़ाई नहीं कर सकता, कर सकते हैं, दुनिया चल रही है, 50 दिन से लिकर शॉप्स बंद थे, सिगरेट के दुकानें बंद थी, दुनिया चली, लोग जिंदा रहे, लोग मरे नहीं। यंग स्टूडेंट्स, इन चीजों से दूर रहने का ये बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी है। और अगर आप 50 दिन आपने स्मोकिंग नहीं किया, आपने ड्रिंकिंग नहीं किया, आपको अगले 50 साल ये सब करने की जरूरत नहीं है। अच्छा है बुरा है मैं नहीं कह रहा हूं, गुलामी की बात कर रहा हूं। सो द वर्ल्ड कैन मैनेज विदाउट दिस। अनदर थिंग फ्रेंड्स, द वर्ल्ड कैन मैनेज विदाउट सिनेमा थिएटर्स। मैं ये नहीं कह रहा हूं सिनेमा देखना जरूरी है या नहीं देखना है, हम हमारी जिंदगी के हीरो हीरोइन बन जाएंगे इन सिनेमा थिएटर्स के, सिनेमा के हीरो हीरोइन को हम बहुत नकल कर करके थक गए हैं, लेकिन 50 दिन से वो स्क्रीन पर हमारा काम चल रहा है। क्यों? क्योंकि इस दुनिया के जो रियल हीरो हैं वो ये लोग नहीं है, वो दूसरे हैं जिनका जिक्र मैं बाद में करूंगा। तो एक और चीज जिसके बिना दुनिया चली, नागपुर में कई ऐसे जगह हैं जहां पर खास विशेष टाइम में भीड़ होती है, हर रिलीजन के जगह, वो गणेश टेकड़ी हो या ताजुद्दीन बाबा का दरबार हो या ऐसे कई जगह हैं, लोग सोचते हैं वहां गया नहीं तो मेरी जिंदगी नहीं चलेगी। लेकिन दोस्तों, पूरे दुनिया के टेंपल्स बंद थे, पूरे दुनिया के मॉस्क्स बंद रहे, पूरे दुनिया के चर्चेस बंद रहे और दुनिया चलती रही। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि इनमें मानना है या नहीं मानना है, भगवान में विश्वास करते हैं, आपका अधिकार है, बिल्कुल मानना चाहिए, लेकिन किसी की गुलामी ना करें। यह ना सोचे कि यहां नहीं गया तो मेरा पेपर अच्छा नहीं होगा, यहां प्रसाद नहीं चढ़ाया तो मेरा पेपर खराब हो जाएगा, यहां चादर चढ़ाऊंगा तो मार्क्स मिल जाएंगे। सॉरी, दुनिया इससे नहीं चलती है, दुनिया मेहनत से चलती है। मैंने आपको कहा था कि दुनिया किससे चलती है, मैं आपको बता रहा हूं, द वर्ल्ड कैनॉट रन विदाउट, इनके बिना दुनिया नहीं चल सकते। नंबर वन, शेतकरी, ट्राई टू अंडरस्टैंड फ्रेंड्स, द वर्ल्ड कैनॉट रन विदाउट फार्मर्स। पूरे पैंडेमोनियम में सरकार ने 2 काम कभी बंद नहीं किए, किराने की दुकान बंद नहीं हुई, 1 हफ्ते के बाद किराने की दुकान चालू हो गई। क्यों? क्योंकि शेतकरी ने जो चावल पैदा किया, गेहूं पैदा किया, तुअर का दाल पैदा किया, वो आपके घर तक पहुंचना जरूरी है, दुकानें चालू रही। शराब की दुकानें बंद रही, कॉस्मेटिक्स की दुकानें बंद रही, ब्यूटी पार्लर्स बंद रहे, हेयर कटिंग सैलून बंद रहे, आपके शूटिंग शर्टिंग के दुकान बंद रहे, दुनिया चलती रही, लेकिन किराना का शॉप बंद नहीं कर पाए। क्यों? क्योंकि शेतकरी जो है, द फार्मर जो है, उसने जो कुछ प्रोड्यूस किया वो आपके घर तक आना बहुत जरूरी था। तो शेतकरी, द फार्मर, इज वेरी इंपॉर्टेंट टू रन दिस वर्ल्ड। नंबर टू,
द इंजीनियर्स पैंडेमोनियम शुरू है दोस्तों राइट नाउ वी आर इन पैंडेमोनियम लॉकडाउन बट आई एम एबल टू टॉक टू यू बिकॉज देर आर थ्री टाइप्स ऑफ इंजीनियर्स हु आर ऑन द जॉब नंबर वन इलेक्ट्रिकल इंजीनियर्स एंड मैकेनिकल इंजीनियर्स आर वर्किंग इन द पावर स्टेशन कोराडी थर्मल पावर स्टेशन Kapparkheda Thermal Power Station or maybe NTPC Mauda. Because they are working on the power stations, there is this cooler is working, my laptop is working, the tower of BSNL or any other company is working. That's why my lecture, my words are coming up to you because of all these electrical engineers, telecommunication engineers, all these engineers. There were people stuck up in Mumbai, Delhi, Chennai, Kolkata, and the engineers, they ran the trains, Shramik special trains, and some 10 lakh of migrant labor were taken to their destination. Any student who has any doubt about whether the engineers will have any opportunity after the closed down, COVID closed down is lifted up, think about this. It is the engineers who are making this world run, my dear friends. Nobody else. So engineers. Then third one, doctors. I salute all these doctors of India, those who have been on the job 20 days at a stretch. Government Medical College, Indira Gandhi Medical College, different medical colleges. These doctors were out, quarantined. I'm a salute. The owners of the Center Point Hotel in Nagpur, jinhone apna hotel khol ke rakh diya. Kiske liye? Doctors ke liye aur policemen ke liye. I salute this young, old brothers and sisters from the doctor family. Arey, India ke corona patients ko bachane ke liye bahar se koi nahi aaya. Na England se na America se. Is desh ke bete aur betiyon ne is desh ke corona patients ko bachaya. Is desh ke engineer beton ne betiyon ne. इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस किया इस देश के इंजीनियरिंग बेटे और बेटियों ने ट्रेन्स को चलाया हम इन सबको सल्यूट करते हैं तो उनके बिना दुनिया नहीं चलती और लास्ट इनके अलावा भी हमारे पुलिसमैन सब्जी लाने वाला मिल्कमैन और लास्ट एंड नॉट द लीस्ट माय डियर फ्रेंड्स आई सल्यूट द सफाई वाला वो हमारी बहन वो हमारा भाई जो रोज सुबह मेरे घर पे आके कचरा उठाकर लेकर जाता है इसलिए मैं स्वस्थ हूं मेरे फैमिली मेंबर्स हेल्दी हैं क्योंकि कोई तो भी मेरे घर से कचरा उठाकर लेकर जाता है दिस इज द टाइम माय डियर फ्रेंड्स टू रिकॉग्नाइज टू अंडरस्टैंड हु रन्स दिस वर्ल्ड नॉट द पीपल सिटिंग इन सम टेम्पल और मॉस्क और चर्चेस We salute them, we respect them, we respect God, we respect all the deities, everyone. We respect Gita, we respect Quran, we respect Bible, Guru Granth Sahib, we respect them. But at the same time, we must respect these people who are running this world, the farmer, the shetkari, engineers, doctors, policemen, the safai wala karmachari, the dood wala karmachari. All these people are running this world. It means you will all be required after COVID-19 is lifted to run these things. So friends, don't be in panic. Duniya chalegi, duniya ko chalana padega. So let us take a decision today. Aap sab log ek decision lena. What is that decision? That I'll be successful in life, friends. Success, aasman se nahi tapakta hai. सक्सेस अलाउद्दीन के चिराग से नहीं टपकता है सक्सेस किसी मंदिर के सीढ़ियों पे नहीं होता है सक्सेस किसी मस्जिद के गुंबद पे नहीं होता है सक्सेस आपके और मेरे डिसीशन में होता है एंड व्हाट इज दैट डिसीशन सक्सेस इज अ सीरीज ऑफ पॉजिटिव चॉइसेस मैं 4 साल के बाद सक्सेसफुल होऊंगा नहीं या नहीं होगा वो मेरे आज के चॉइस पर डिपेंड करेगा और आपको आश्चर्य होगा अब मैं जो बताने वाला हूं चॉइस नंबर वन आज से अभी से टेलीविजन कम देखिए न्यूज तो बहुत कम देखिए आधे घंटे से ज्यादा ये न्यूज एंकर्स सुधीर चौधरी अर्णब गोस्वामी इस टाइप के आई एम सॉरी टू टेक नेम्स ये आपके और मेरे दिल में दहशत फैला रहे हैं दहशत ये हमारे को हमको डराने का पैसा ले रहे हैं
दिन भर टीवी देखेंगे तो आपको यही नजर आएगा कि महाराष्ट्र में इतनी डेथ हो गई, नागपुर में इतने कोविड पेशेंट्स हो गए, दिल्ली में इतनी डेथ हो गई, अरविंद केजरीवाल वर्सेस होम मिनिस्टर, और दिस गवर्नमेंट वर्सेस दैट गवर्नमेंट, दिस पॉलिटिकल पार्टी वर्सेस दैट पॉलिटिकल पार्टी, पूरे न्यूज का निचोड़ दोस्तों आपको आधे घंटे के टेलीविजन के न्यूज चैनल में मिल जाते। मेरा सजेशन क्या है, आधा घंटा न्यूज टीवी देख लीजिए कोई भी एक टाइम पर, सुबह देखिए, रात को 9 बजे देख लीजिए, 15 मिनट एक चैनल देखिए एक टाइप का, और दूसरा 15 मिनट उसके विरोधी का देखिए। अगर आप सुधीर चौधरी का टीवी देख रहे हैं या अर्णब गोस्वामी का टीवी देख रहे हैं 15 मिनट, तो 15 मिनट रविश कुमार का टीवी देख लीजिए। अगर 15 मिनट रविश कुमार का टीवी देख रहे हैं तो 15 मिनट सुधीर कुमार का देख लीजिए, आपको दोनों टाइप के व्यूज मिल जाएंगे। उसके बाद टीवी बंद कर दीजिए, लिख लीजिए क्या आपने न्यूज देखा है, और उसके बाद आपका न्यूज खत्म। दूसरे दिन सुबह उठकर न्यूज़पेपर्स उठाइए, और दोस्तों फ्रंट पेज 10 मिनट में पढ़ना खत्म करके स्ट्रेट अवे गो टू द एडिटोरियल पेज, और एक नहीं कम से कम 2-3 न्यूज़पेपर पढ़ना है, एक मराठी का, एक हिंदी का और इंग्लिश का। नागपुर में है टाइम्स ऑफ इंडिया पढ़िए, हितवादा पढ़िए, महाराष्ट्र टाइम्स पढ़िए, लोकमत पढ़िए, कोई तो भी एक मराठी का न्यूज़पेपर, एक हिंदी का न्यूज़पेपर और एक इंग्लिश का न्यूज़पेपर, उसका एडिटोरियल पढ़िए। एडिटोरियल में व्यू होता है, और उसके बाद में मिडिल का एक आर्टिकल होता है, कोई तो भी एक्सपर्ट पढ़ता है, उसके नोट्स बनाइए, आपकी अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी। तो सबसे पहले आज देख लीजिए, टीवी को देख लीजिए, बंद कर दीजिए, और न्यूज़पेपर पढ़ने के बाद आप रिलायबल सोर्स से इंफॉर्मेशन लीजिए, व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी से नहीं। आई एम रिपीटिंग, डोंट गेट लॉस्ट इन द व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी। प्रो गवर्नमेंट एक बोलेगा, एंटी गवर्नमेंट उसका उल्टा बोलेगा, सच दोनों नहीं बोलेंगे। सच आपको बताएगी आपकी किताबें, आपके पुस्तक, और दोस्तों एट योर एज, एट द एज ऑफ 22 एंड 23, डोंट गेट डिस्टर्ब्ड। हाउ मेनी आर डाइंग विद कोविड, हाउ मेनी आर, आपके लिए नहीं, आपके लिए सुनहरा मौका है, 50 साल आपके पॉजिटिव हैं। ये डेथ के न्यूज मेरे लिए जैसे, मेरे जैसे लोगों के लिए छोड़ दीजिए, आप पॉजिटिव सोचिए। तो पहला चॉइस, मिनिमाइज योर टेलीविजन व्यूइंग। नंबर टू, नो टू व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी, नो टू फेसबुक यूनिवर्सिटी, नो टू इंस्टाग्राम। थोड़ा देर के लिए ठीक है, 15-20 मिनट, गुलाम नहीं बनिए आप, व्हाट्सएप के और फेसबुक के और इंस्टाग्राम के गुलाम मत बनिए, ये आपके गुलाम बनने चाहिए। एक टाइम तय कीजिए दिन का, दोपहर का 11 बजे, 12 बजे, 1 बजे, तब आप देखिए फेसबुक। लेकिन आई एम सॉरी फ्रेंड्स, मैं सुबह वॉकिंग पे जाता हूं तो यंग लड़के लड़कियों को मोबाइल के साथ देखता हूं, बुरा लगता है मुझे, आई एम सॉरी, दैट इज नॉट। और मैं जब वॉकिंग पे जाता हूं तो मेरे पास मोबाइल जेब में होता ही नहीं, घड़ी नहीं होती मेरे पास, बिकॉज सुबह जब वॉकिंग पे जाते हैं तो नेचर के साथ, नेचर के जो धुन सुनते हैं उससे सुंदर गाना तो मैंने कभी सुना नहीं। दूसरा डिसीशन, आज से फोकस ऑन इंपॉर्टेंट इश्यूज। आपके लिए क्या इंपॉर्टेंट, आपके लिए आपके पेरेंट्स इंपॉर्टेंट है, आपके लिए फैमिली इंपॉर्टेंट है, आपके लिए आपके स्टडीज इंपॉर्टेंट है, आपके लिए आप इंपॉर्टेंट है, यू हिंदी सिनेमा का हीरो नहीं, या इस देश का प्राइम मिनिस्टर या चीफ मिनिस्टर नहीं, मैं बहुत फ्रैंकली बता रहा हूं ये बात, दूसरों के लिए छोड़ दीजिए, आपके लिए नहीं, आपके लिए अभी कैरियर बन रहा है, तो कैरियर बनाना है। कोविड में सब पैंडेमोनियम है, आपको इससे चिंता करने की जरूरत नहीं है, आपका तो सुनहरा भविष्य है। मुझे जोक याद आया कि बॉम्बे में एक मशीन लगी थी कि आपका भविष्य जानिए, तो आपको उस भविष्य पे खड़े होना पड़ता, उस मशीन पे 1 रुपए का सिक्का डाला, नाम लिखो और आपका एज लिखो। तो एक 70 साल का आदमी गया, उसने 1 रुपए डाला और अपना नाम लिखा, विद्युत कुमार, एज 70। तो वहां से जवाब आया, आर यू अ फूल, यू वॉन्ट टू सी यूर फ्यूचर, यू हैड सच ए लॉन्ग पास्ट, गो एंड एंजॉय। 70 साल का आदमी फ्यूचर के बारे में सोचेगा, 22 साल का लड़का, 23 साल की लड़की, उनका फ्यूचर है और उनका फ्यूचर ब्राइट है। तो ये अनइम्पॉर्टेंट चीजों से फोकस हटा लीजिए आप। तीसरा, दूसरा डिसीशन, पहली चॉइस नो टेलीविजन, दूसरी चॉइस नो अनइम्पॉर्टेंट फोकस, तीसरी चॉइस इंपॉर्टेंट फोकस, चौथा
देखिए दोस्तों, अडॉप्ट बुक्स। आई एम सॉरी टू से दैट आजकल के जो इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स हैं और ग्रेजुएशन के स्टूडेंट्स हैं, वो लोग टेक्स्ट बुक्स नहीं पढ़ते हैं। मेरे पीछे देखिए दोस्तों, बुक्स हैं मेरे कलेक्शन में 3,000। अगर मैं आपको दिखा सकता तो क्या क्या बुक्स हैं, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से लेकर तो फिलोसॉफी तक, डिस्कवरी चैनल से बुक्स, स्टीम इंजन के ऊपर बुक्स। बुक्स ही फ्रेंड्स हैं, कभी भी जा सकते हैं, बार बार जा सकते हैं। पढ़िए उनको, उससे आपकी नॉलेज सुधरेगी, उससे आपकी लैंग्वेज सुधरेगी, उससे आपका कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा। गो बैक टू बुक्स, कलेक्शन रखिए आप। हर घर में जैसा एक सुंदर मंदिर होना चाहिए, उसी तरह से हर घर में एक सुंदर लाइब्रेरी होनी चाहिए। एक छोटा सा लाइब्रेरी का सेक्शन होना चाहिए। आपके पास 50 बुक्स होंगे, 20 बुक्स होंगे, उसको संभाल के रखिए। तो अडॉप्ट बुक्स, पांचवा डिसीशन आज से, ये सवाल नहीं होना चाहिए। आप नहीं पूछेंगे मेरा क्या होगा, जो 130 करोड़ इंडियंस का होगा वही आपका होगा, जो दुनिया के स्टूडेंट्स का होगा वही आपका होगा। कल से दुनिया इलेक्ट्रिसिटी को नहीं छोड़ रही है, कल से दुनिया रेलवे लाइंस को नहीं छोड़ रही है, कल से दुनिया एरोप्लेन, हाँ कुछ दिन के लिए बंद हुए हैं लेकिन वापस आएंगे। एयरोस्टेस भी वापस आएंगे, कुक्स भी वापस आएंगे, सफाई कर्मचारी भी वापस आएंगे, अनाउंसर्स भी वापस आएंगे, रेलवे के टीटी भी वापस आएंगे, ये सब वापस आएंगे। तो आज से ये सवाल नहीं कि मेरा क्या होगा, जो सबका होगा वो आपका भी होगा। और कोई किस्मत लिखने वाला नहीं है, किसी ने नहीं लिखा आपके किस्मत में कि आपको रोना है। Nobody has written, आपको खुद की किस्मत लिखना है। छठवां लिखना है आपने, आई विल सेव माई सेल्फ फ्रॉम डिप्रेशन। कैसे? आई विल सेव माई सेल्फ फ्रॉम डिप्रेशन। 50 दिन का लॉकडाउन है, कैसे बचाएंगे दोस्तों? पहला काम कीजिए, आपके फेसबुक में, आपके व्हाट्सएप में जितने नेगेटिव माइंड फ्रेंड्स हैं, ब्लॉक कर दीजिए उनको आज से। ये नेगेटिव माइंडेड फ्रेंड्स आपको डिप्रेशन देते, अरे आपला काय होना रहे, आपन काय करना रहे, जैसा याचा कड़े काय तरी है, सॉरी नॉनसेंस। आपला तेज होईल जे सगळ्यांचा होणार आहे, आपला चांगलाच होणार आहे। शिवाजी महाराजांनी कधी हा प्रश्न विचारला नव्हता, मला माझा राज्याभिषेक होणार आहे की नाही। पहिला किल्ला जिंकायला जेव्हा गेले, फक्त पहिला किल्ला त्यांच्या डोक्यात होता, दॅट्स ऑल। कितने किले जीते मुझे संख्या नहीं मालूम, 300 वगैरह, 300 के ऊपर किले के बाद किला, हिंदू स्वराज की स्थापना कर दी, शिव बाड़। कभी नहीं सोचा माझा काय होणार आहे, जे होईल ते बघता येईल। तो देखना बंद कर दी। डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर ने सोचा था कि मुझे क्लास के अंदर प्रवेश नहीं है, क्लास के बाहर रह के खड़ा होकर सीखूंगा। दुनिया में सबसे ज्यादा क्वालिफाइड मैन बन गया, भारत माता का सबसे एजुकेटेड पुत्र। सावित्री बाई फुले ने सोचा था कि मैं जो स्कूल चालू कर रही हूं वो स्कूल एक दिन इंदिरा गांधी पैदा करेगी, एक दिन सुनीता विलियम्स पैदा करेगी, सोचा था उसने? एक दिन सिंधु कौन अपने आंध्रा के पैदा करेगी? उस सावित्रीबाई फुले के छोटे से स्कूल ने बड़े बड़े लोग पैदा किए। तो आप क्यों सोच रहे हैं? नेगेटिव माइंडेड फ्रेंड्स आउट फ्रॉम फेसबुक, फ्रॉम व्हाट्सएप, अगर हो सके तो आउट फ्रॉम योर लाइफ, फेंक दीजिए उनको। तो और जब मैं कह रहा हूं कि से नो टू डिप्रेशन, गो फॉर पॉजिटिव रिलेशनशिप। कौन रहा किसके पीछे, क्यों हो तेरा इस पर ध्यान, तेरी स्पर्धा तो तुझसे है, तू स्थापित कर नए कीर्तिमान, विगत कीर्तिमानों के प्रति जब मन में स्पर्धा जागे तो बढ़ उठेंगे तेरे अपने ही कदम, तेरे अपने ही कदमों के आगे, तेरे अपने ही कदमों के आगे, तेरे ही कदमों के आगे कदम डालने की कोशिश कर भैया, कर बहना, उससे कुछ नहीं होने वाला ज्यादा बस। तो अपने से प्रतिस्पर्धा करें, बिल्ड पॉजिटिव रिलेशनशिप दोस्तों। हाँ मेरे पास कुछ नोट्स हैं, मैं उन नोट्स देख रहा हूँ, एक एक कागज निकाल रहा हूँ। आई एम ऑल्सो स्टूडेंट लाइक यू, मैं बहुत बड़ा एक्सपर्ट नहीं हूं। सेवेंथ, बिकम इमोशनली स्ट्रॉन्ग। पैंडेमोनियम हो गया है, 50 दिन का लॉकडाउन पीरियड हो गया है,
उस पान ठेले वाले के बारे में सोचिए दोस्तों, जिसका 50 दिन से पान ठेला खुला नहीं है, कितनी सेविंग होगी उसकी। जी रहा है, मैंने, मेरे जैसे दोस्तों ने, हमने 600 परिवारों को अनाज बांटा है। और मालूम है ये नागपुर, गर्व करता हूं मैं नागपुर शहर के ऊपर, जब हमने हमारे दोस्तों में फैलाई कि हम धान्य बांट रहे हैं, तो बेशक एक इंजीनियर ठाकरे साहब फोन करके कहते हैं मैं चावल दूंगा, उनके घर गया कार लेकर, तो 50 किलो का चावल का बोरा मुझे गिफ्ट कर दिया, बांटो इसको। एक इंजीनियर रेवतकर मेरे को फोन करते हैं, बोलते हैं मैं तुमको 50 किलो तुवर दाल दे रहा हूं, बांट दो इनको। अरे एक दोस्त नासिर खान बोलता मैं रोजा नहीं रखूंगा, रोज 150 लोगों को खाना खिला दूंगा, माइग्रेट लेबर। और ये नासिर खान ने रोजा नहीं रखा, लेकिन मुझे लगता है इससे अच्छा मुसलमान मैंने नहीं देखा। तो दोस्तों बिकम इमोशनली स्ट्रॉन्ग कैसे करेंगे, लाइक व्हाट यू हैव चोजन। आपने जो चूज किया है उसको लाइक कीजिए, लिखिए आपके कागज लिखिए आई लाइक। नंबर वन, आपने जो कैरियर चुना है, आपने बीएससी साइंस चुना है, लाइक कीजिए। आपने इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग चुना है, लाइक कीजिए। आपने सिविल इंजीनियरिंग चुना है, लाइक कीजिए। आपने लॉ चुना है, लाइक कीजिए। कुछ ना कुछ चुनना है माझा काय होइल देव नो, आपने इमोशनली स्ट्रॉन्ग बनना है। तो जो कैरियर चुना है उसको लाइक कीजिए और उसके बारे में पढ़ना शुरू कर दीजिए, उसके प्रोस कॉन्स गूगल भरा हुआ है साहब। आप एक वर्ड टाइप कीजिए शेफ, तो 25,000 पेजेस खुलते हैं। लैंग्वेज 50,000 पेजेस खुलते हैं साहब, अभी भी कुछ नुकसान नहीं हुआ। तो कैरियर, दूसरा प्लेस ऑफ वर्क, मतलब आपने जो कॉलेज पढ़ाई के लिए चुना है उसको लाइक कर लीजिए। अगर आप नागपुर में हैं तो नागपुर को लाइक कीजिए प्लीज। मुंबई अच्छा शहर है, दिल्ली अच्छा शहर है, कलकत्ता बहुत सुंदर है या नहीं है, न्यूयॉर्क सुंदर है, अरे लेकिन आपकी रोजी रोटी मेरी रोजी रोटी इस नागपुर शहर से आ रही है ना साहब। आपकी दुल्हन मेरी दुल्हन, आपका दूल्हा मेरा दूल्हा, इस नागपुर शहर से आएगा शायद, तो नागपुर को लाइक कीजिए। तीसरा, अगर आपका कोई पार्टनर है, बिजनेस पार्टनर, लाइफ पार्टनर, लाइक कीजिए। दोस्त, लाइक कीजिए उसको। चौथा, लाइक योर हॉबी। इस पैंडेमोनियम से आपको अगर कोई बाहर निकालेगा तो सबसे बड़ा आपका दोस्त होगा तो वह है आपकी हॉबी। हॉबी विल गिव यू द इमोशनल स्ट्रेंथ। वो गार्डनिंग हो सकती है, वो सिंगिंग हो सकती है, वो डांसिंग हो सकती है, वो बुक्स का प्यार हो सकता है, वो कुछ भी हो सकता है दोस्तों, हॉबी होनी चाहिए। ऑफकोर्स ये नहीं बताना सर माझी हॉबी व्हाट्सएप है, माझी हॉबी सॉरी नो, ये हॉबी नहीं हो सकती है, टाइम वेस्टर्स है। टाइम इन्वेस्टिंग वो हॉबी होनी चाहिए। तो हॉबी, और लास्टली एक, चूज नॉट टू हैव अ सुपरस्टिशन। चुनिए कि आपके जिंदगी में कोई भी धार्मिक अंधश्रद्धा नहीं होगी, कि इथे गेलो इथे नवाज केला तर काम होणार, इथे हुंडा मध्ये पैसे हुंडी मध्ये पैसे टाकले तो होणार, किंवा चादर दिला तो होणार। नो माय डियर, विश्वास ठेवणे वेगळी गोष्ट आहे आणि अंधश्रद्धा वेगळी गोष्ट आहे। बिकम क्लियर, 50 दिन से ये सब बंद है, आपका घर शुरू है, आपका किचन चालू है, शेतकरी का किसान का खेत चालू है, इलेक्ट्रिसिटी चालू है, मिल्क डेयरी चालू है, इन पर विश्वास करें, जो बंद है उस पर विश्वास ना करें। और फाइनली, और आगे ये सब करके एक और चॉइस, मेरा भविष्य पर विश्वास है। ज्योतिष वाला भविष्य नहीं, सॉरी फ्यूचर, मेरे फ्यूचर पर विश्वास है क्योंकि मैं आज अच्छे निर्णय ले रहा हूं। और क्यों, एक पुराना गाना है, गम की अंधेरी रात में, गम की अंधेरी रात में, यूं ना गमगीन कर, सुबह जरूर आएगी, सुबह का इंतजार कर। आप चाहें या ना चाहें, सुबह तो आएगी।
रात है तो सुबह आएगी, किसी के चाहने ना चाहने बड़े बड़े दिग्गज होके गए, कोई सुबह का को रोक नहीं पाया, हिटलर हो या कोई और, मुसोलिनी हो। कैन यू हियर मी, एम आई ऑनलाइन? मैडम वापस आ गया हूँ, इज इट ओके? हाँ मैंने अभी मैं आ गया हूँ, इधर से दिख रहा है, देखिए, बी ऑन द लाइन, हैज इट कम? ओके, आई विल कंक्लूड इन टू मिनट्स, ओके? फ्रेंड्स थैंक यू फॉर स्टेइंग विथ मी, आपने इतनी देर रहे, एक मेरी खुद की लिखी हुई दो लाइन सुनाता हूं और बात को खत्म करूंगा। हजारों मंजिलें हो जाएंगी काबिज यारों, काबिज मतलब कब्जे पे आना, मंजिल तक पहुंचना, हजारों मंजिलें हो जाएंगी काबिज यारों, शर्त ये है पहला कदम तो उठाओ मेरे यारों। सो टेक दैट फर्स्ट स्टेप माय डियर स्टूडेंट्स, माय डियर फ्रेंड्स, मैंने जो कुछ कहा आपने डिसीशन लेना है वो डिसीशंस लीजिए और कल सुबह पहला स्टेप लीजिए, पहला स्टेप, यू आर द बेस्ट जज ऑफ योर लाइफ, नोबडी कैन स्टॉप यू इफ यू स्टार्ट इमीडिएटली, देयर इज नो टुमारो, स्टार्ट टुडे। हेल्थ के बारे में अभी वॉक करना चालू कर दीजिए और आज रात को सोने से पहले एक घंटा पढ़ाई कीजिए, आपकी लाइफ शुरू हो जाएगी। सॉफ्ट स्किल के बारे में सोचना शुरू कर दीजिए, आपकी लाइफ शुरू हो जाएगी। दोस्तों माई सिंसियर थैंक्स to Vanjari Group of Institutions and Govindra Vanjari College of Engineering and Technology, Nagpur. My personal thanks to Dr. Shubhasini Vanjari, Advocate Abhijit Vanjari, Dr. Smita Vanjari, and special thanks to my very special friend, philosopher and guide, Dr. Hemant Sunare, for providing me the unique opportunity. दोस्तों लास्ट में एक दो लाइन और सुनाता हूं और बात को खत्म करेंगे। कल और आएंगे नगमों की खिलती कलियां चुनने वाले, मुझसे बेहतर कहने वाले, तुमसे बेहतर सुनने वाले। धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच, विश यू ऑल द बेस्ट फॉर योर ब्राइट फ्यूचर। नमस्कार, जय हिंद। शिक्षा ही व्यक्ति के चरित्र का निर्माण करती है, शिक्षा ही समाज के नैतिक मूल्यों को स्थापित करती है, शिक्षा ही राष्ट्र निर्माण का सबसे प्रभावी संबल है। इस दृष्टि से संस्था के मुकुटमणि के रूप में समक्ष आया है गोविंद राव वंजारी कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी। अभियांत्रिकी इस सदी की आवश्यकता है, अतः आज की पीढ़ी इस अभ्यासक्रम की ओर खींची जा रही है, परंतु अंधी दौड़ को दरकिनार कर देश के एवं विद्यार्थियों के उज्जवल भविष्य के निर्माण के लिए पूरे समर्पण एवं संकल्प के साथ कार्यरत है गोविंद राव वंजारी कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी। प्राचीन काल में शिक्षा के लिए उपयुक्त वातावरण में शांत एवं प्राकृतिक सानिध्य में गुरुकुल के माध्यम से अध्ययन होता था, वैसा ही परिवेश है गोविंद राव वंजारी कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी का। नागपुर शहर के एकदम करीब मगर शहर की चहल पहल से दूर प्रकृति की मनोरम सुंदरता में यह भव्य इमारत सहज ही आकर्षित एवं प्रभावित करती है। अध्ययन के लिए पूर्ण रूप से अनुकूल मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, कंप्यूटर सभी संकायों की प्रयोगशालाएं अपने आप में सुसज्ज एवं विद्यार्थियों को परिपूर्ण अनुभव एवं ज्ञान देने के लिए सक्षम है। यह महाविद्यालय मात्र इंजीनियरिंग की शिक्षा देने वाला महाविद्यालय नहीं अपितु समाज सेवा का अनुपम उदाहरण भी है। यहाँ विद्यार्थियों की आर्थिक परिस्थिति को मद्देनजर रखकर उन्हें विभिन्न आधारों पर रियायतें भी दी जाती है। आधुनिकतम किताबों, जर्नल्स एवं रिसर्च पेपर से युक्त विशाल लाइब्रेरी, ई लाइब्रेरी, कम्युनिटी ऑडिटोरियम, समय समय पर आयोजित कार्यशालाएं, विभिन्न खेलों तथा एथलेटिक्स की सुविधाएं, सांस्कृतिक आयोजन इत्यादि विद्यार्थियों के सर्वांगीण उन्नति के लिए पूरक परिवेश का निर्माण करते हैं। यह एक ऐसा गुरुकुल है जहां दीवारों में ईंटों के बीच संस्कारों का सीमेंट भरा है, जहां ज्ञान की पावन हवा में सांस ली जाती है, जहां व्यक्तित्व निर्माण ही सबसे बड़ा लक्ष्य है।
जहां सामाजिक महत्व नहीं, अनुशासन ही प्राथमिकता है। अमर सेवा मंडल के अन्य समस्त महाविद्यालयों की तरह ही गोविंद राव वंजारी कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी का पूरी तरह समर्पित शिक्षक वर्ग अपने ज्ञान से नहीं अपितु अपने आचरण एवं व्यवहार से देश के तकनीकी भविष्य का निर्माण करने के लिए संकल्पबद्ध है। हौसला दिल में है, साथ है ज्ञान, हम समाज की देश की शान। हौसला दिल में है, साथ है ज्ञान, हम समाज की देश की शान। We move to build the nation, we redefine education. We move to build the nation, we redefine education. शिक्षा के अंधेरे ना पले, हर घर में ज्ञान का दीप जले, शिक्षा के अंधेरे ना पले, जीवन के लक्ष्य को पाने हम पढ़ते चले, पढ़ते चले।